दिमाग से सोच, दिल से सोचेगा तो मरेगा। खाना इकट्ठा कर और भालू को खिला, खाना इकट्ठा कर और भालू को खिला। खाना का है, खाना का है, खाना का है। मामू, ए मामू क्या कर रहे है? सब जैसा था वैसा करने की कोशिश में हूँ। तू रहने मामू, मैं जा रहा हूँ। अच्छा, तुम जाओ और मैं ये चीजें उनके मालिक को लौटा दूंगा। क्या? कायकू? क्योंकि हमने इंसानों को गुस्सा दिलाया है और हम अपना हाल उस खरगोश जैसा नहीं करना चाहते, इसलिए मैं ये वापस दे दूंगा ताकि वो हमें मारे नहीं। मामू तेरा भेजा ना सड़ गया है, अपने को इसकी जरूरत है। हमें जरूरत नहीं है। मैं तेरे को नहीं ले जाने दूंगा। मैं ले जाऊंगा। छोड़ दे मामू, छोड़ो, मेरे को इसकी जरूरत है। नहीं। हाँ? हे मामू, आवाज धीमी रख और मेरे पीछू पीछू आ। क्या? नहीं नहीं, अब मैं तुम्हारी चिकनी चुपड़ी बातों में बिल्कुल नहीं आने वाला। मैं नहीं जानता कि तुम्हारा क्या इरादा है, पर मेरा शैल हिल रहा है। और एक बात कहूं, इस बार मैं अपने दिल की आवाज सुनूंगा और जो सोचा है वही करूंगा। नहीं नहीं नहीं, खेलें? हाँ? हाँ? खेलते हैं। खेलो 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 खेलो। अबे हट गया नहीं क्या? क्या कर रहा है? क्यों मैं? अबे मारेगा। मैं कुत्ते को ठिकाने लगाता हूँ, तू खाने को ठिकाने लगा। हाँ? अबे तू सारा खाना गिरा दे रहा है, गिरा पकड़। भगवान के थके है क्या? वो देख खाना। ये क्या? अबे तेरे बिरादर उधर है, उनके साथ खेलना। बचकर। मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ। हे मामू, चैन निकाल डालना। चलो। पकड़ लिया। वाट लग गई। बुरा हुआ। बाबू तेरे को बोला था चेन खोल डाल करके। अबे आसमान से गिरा, खजूर में अटका। हाँ? 8 बजे से पहले कचरे के डब्बे बाहर नहीं आने चाहिए। क्या ऊपर वाले, तेरी छतरी में भी छेद। छतरी गोल कर डाली। मुझे भी मरवाया। नहीं नहीं। वन, तुम ठीक तो हो ना? जरा मेरी मदद करना हो। जरूर।